आज हमारे पास ये आईफोन 15 प्रो मैक्स आया है जिसमें कंट्री लॉक है, आप देख सकते हैं। ये एलए का वर्जन है, अमेरिका का। तो इसमें फिजिकल सिम इंस्टॉल किया है और बहुत ही अच्छे से ये सिम वर्क करिए। आप देख सकते हैं फुल नेटवर्क आ रहे हैं इसमें, आप देख सकते हैं। और इसमें आपको सेटिंग के अंदर भी मैं दिखा दूं, ये देखिए आप, सिम लॉक लिखा हुआ है और इसमें भी नेटवर्क भी पूरे आ रहे हैं। और ये हम फिजिकल सिम निकाल भी सकते हैं, डाल भी सकते, कोई भी सिम आप निकाल डाल सकते हो, कोई टर्बो वगैरह कुछ नहीं है। ये सिम बहुत अच्छे से वर्क करेगी। अगर आपके पास भी कोई फोन है कंट्री लॉक का या सिम लॉक का, तो आप हमें कोरियर कर सकते हैं। हम आपको सेम डे कोरियर रिटर्न कर देंगे।